अगर आप चाहते हैं कि आपकी बिल्ली खुद चलकर आपके पास आए, मतलब वह आपको अपनी जिंदगी का स्पेशल पर्सन समझे, तो ये वीडियो आपके लिए जादू की तरह काम करेगी। जब भी आप घर में दाखिल हों तो सीधा अंदर मत जाएं, दरवाजे के पास ही रुकें। एक वेट फूड का कैन या फ्रीज ड्राइड ट्रीट्स निकालें जैसे आप अभी बाहर से लाए हों। बिल्ली के दिमाग में फौरन ये सिग्नल जाता है कि यह इंसान तो हमारे लिए खाना लाता है। यह चीज बिल्ली के अंदर रिस्पेक्ट और अट्रैक्शन पैदा करती है। बिल्लियां बोरिंग चीजों में दिलचस्पी नहीं लेती, उन्हें वह चीज पसंद है जो थोड़ी सी मिस्टीरियस हो, जैसे कि यह लेजर पॉइंटर। ये बिल्लियों को इतना एक्साइट करता है कि बिल्ली इसे जादू की छड़ी समझती है। यह सब बिल्ली के दिमाग में आपकी पर्सनैलिटी को इंटरेस्टिंग और पावरफुल बनाता है। कभी कभार रैंडमली बिल्ली का नाम लें। जब वह आपकी तरफ आए तो उसे एक छोटा सा ट्रीट दें या 2 सेकंड का नरम सा टच दें, लेकिन कोई जबरदस्ती न करें। इस तरह बिल्ली के दिमाग में एक एसोसिएशन बनता है। जब आप उसकी साइकोलॉजी को समझ लेते हैं तो बिल्ली खुद आपकी तरफ खींचती